जोहार दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब सही होंगे। आज देखिए मैं क्या खा रहा हूँ। आज मैं खस्सी का मीट लाया था और मेरा फेवरेट चीज आज बना हुआ है खस्सी का पैर। देख लीजिए ये क्या है। तो मैं खस्सी के पैर को पूरा गोटा ही में बनवाया हूँ झोल डालकर, और देखता हूँ कैसा बना है तो बताता हूँ आपको। बने रहे मेरे इस वीडियो में। चलो बहुत मस्त है, बाप रे, यम्मी बना है। खाओ माँ कसम। और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी खाइए बनाकर कभी इस तरह से बैगन जो खस्सी का पैर है, और खाइए और बताइए कमेंट में कि कैसा बनता है। अच्छा, खस्सी का पैर खाने से शरीर में बहुत सी प्रोटीन होता है और फायदामंद होता है। तो आप भी खाइए, लाइक कमेंट कीजिए और बताइए कैसा बना है। थैंक यू।